ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات علیا سے متعلق کم و بیش ڈھائی سال سے جو دروس دیے جا رہے ہیں، ان دروس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات سے متعلق، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ سے متعلق جو قواعد ہیں اس کے، وہ قواعد پیش نظر ہوں، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ کو، اس کے صفات علیہ کو پڑھتے ہوئے جو ہے صحیح معنی صحیح مفہوم معلوم ہوتا ہے. ان قواعد کے بغیر پڑھیں گے تو پھر ایک عام تعارف ہوگا اہل السنہ والجماعہ کے اصول و ضوابط کی روشنی میں پڑھنے والی بات نہ ہوگی. اس ماہ کے اوائل میں، ربیع الآخر کے بالکل اوائل میں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے الوارث ہم نے پڑھا تھا، اس کا ایک سرسری طور پر، اور پچھلے چند دنوں میں درست نہیں ہوئے تھے، تو اس کا جو تتمہ ہے، آخری حصہ ہے، بقیہ ہے، وہ آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. گزشتہ درس میں جو باتیں تھیں ایک آدھ منٹ میں اختصار کے ساتھ، وہ یہ تاکہ ایک ربط رہے آج کے درس کو سمجھنے کے لیے، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو ایک اسم ہے الوارث ہو، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک ذاتی صفت ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ ایک اسم بھی ہے الوارث، اور اسی سے اللہ کی صفت بھی بنتی ہے. اس کا جو معنی ہے وہ یہ ہے، جیسے ہم اردو، جیسے ہم اپنے انسان ہونے کے اعتبار سے جو ہم سمجھتے ہیں کہ کسی کے مال کے ہم وارث بنتے ہیں وغیرہ، کسی کا مال منتقل ہو کر ہمارے پاس آ جاتا ہے اپنے سے پہلے والوں کا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے الوارث جب کہتے ہیں تو یعنی یہ کہ الباقی الدائم، یعنی اللہ کی ذات وہ جو ہمیشہ رہنے والی ذات ہے. انسان ختم ہو جائیں گے، یہ دنیا ختم ہو جائے گی، سب چیزیں لوٹ کے اللہ ہی کی طرف جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ الوارث ہے. اس سلسلے میں کئی باتیں ہمارے سامنے آئی تھیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو اسم ہے الوارث، اس کے اندر کتنی وسعت ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ الوارث ہے کہ الباقی ہے، یعنی ہمیشہ باقی رہنے والی ذات ہے. اللہ تعالیٰ الوارث ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سب اللہ کی طرف لوٹ کے آنے والے ہیں، سب چیزیں اللہ ہی کی ملکیت میں آئیں گی، اللہ ہی کی ملکیت ہی میں ہیں. اللہ نے وقتی طور پر جو کسی کو عطا کی ہیں وہ لوٹ کے اللہ ہی کے پاس آئیں گی. اس معنی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ الوارث ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ الوارث ہے اس اعتبار سے بھی کہ اس دنیا کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ مال کے اعتبار سے، زمین کے اعتبار سے ایک دوسرے کو وارث بناتے رہتا ہے. آج ایک زمین کا کوئی مالک ہے، حکومتی طور پر آج کوئی حکومت کر رہا ہے، پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس حکومت کا کسی اور کو دے دیتا ہے، کسی اور کی وراثت میں دے دیتا ہے. اس معنی بھی اللہ رب العالمین وارث ہے. تفصیلی بات گزر چکی ہے پچھلے والے درس میں، آپ سن سکتے ہیں. آج کے درس میں جو بتلانا ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ الوارث ہے اس اعتبار سے بھی کہ جو لوگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے دین کو قبول کرتے ہیں، اور اللہ ہی کے فضل سے، تو اللہ تعالیٰ انہیں جنت کا وارث بناتا ہے، جنت ان کی ملکیت میں دیتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جنت کو ان کی وراثت میں دیتا ہے، ان کی ملکیت میں دے دیتا ہے. جس طرح سے ایک بیٹا اپنے باپ کے مال کو بطور وراثت کے حاصل کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ الوارث ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جنت کو ایک مومن کی وراثت میں عطا کرتا ہے، اس کی ملکیت میں عطا کر دیتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس طرح کی تعبیر کو قرآن مجید میں کئی جگہ پر بیان فرمایا ہے. مثال کے طور پر قرآن مجید میں ایک سورہ ہے، سورۃ مریم. اللہ تعالیٰ نے جب جنت کا ذکر فرمایا اہل ایمان کا،
तो अल्लाह ताला ने कहा जन्नति अदन लती वअद अर्रहमान इबादहु बिल गैब इन्नहु कान वअदुहु मातिया, कि अल्लाह सुभान व तआला ने जो अपने नेक बंदों से जन्नत का वादा कर रखा है और ये वो वादा है जो हमारी नज़रों से ओझल है, हमें दिखाई नहीं देती है वो मखलूक जन्नत, लेकिन इन्नहु कान वअदुहु मातिया, अल्लाह सुबहान व तआला का ये वादा हो करके रहेगा। जब एक शख्स जन्नत में चला जाएगा तो अल्लाह ताला ने जन्नत के औसाफ और जन्नत की सिफतें बतलाई हैं कि ला यस्माउन फीहा लगवन इल्ला सलामा वलहुम रिज़्क़ुहुम फीहा बुकरतन व अशिया तिल्कल जन्नत अल्लती नूरिसु मिन इबादिना मन काना तक़िया। अल्लाह ताला ने कहा कि वहाँ कोई लघु बात नहीं सुनेंगे, कोई बेकार की बात नहीं होगी, सिर्फ वो चीज़ होगी जो कि सलामती है, सलाम सलाम एक दूसरे को सलाम करेंगे, सलामती वाली बात होगी और सुबह शाम उनके लिए अल्लाह सुबहान व ताला की तरफ से रोज़ी रोटी होगी। अल्लाह ने कहा कि तिलकल जन्नत, ये वो जन्नत है अल्लती नूरिसु मिन इबादिना मन काना तक़िया, हमारे नेक बंदों को हम बतौर विरासत के अता करते हैं, यानी उनको हम उनकी मिल्कियत में देते हैं, अब ये चीज़ उनकी मिल्कियत में होगी। लफ्ज़ देखें जो लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल फरमाया, कहा कि नूरिसु मिन इबादिना मन काना तक़िया। अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ में एक तवील आयत है, 3-4 सतरों पर है वो मुश्तमिल आयत, उस आयत में अल्लाह ताला ने जन्नत का, जन्नतियों का जिक्र फरमाया। अल्लाह ताला ने कहा वनूदु अंतिलकुमुल जन्नतु ओरिस्तुमुहा बिमा कुंतुम तअमलून, कि जन्नती लोग जब जन्नत में चले जाएंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आवाज़ दी जाएगी, एक ऐलान करवाया जाएगा कि ये जन्नत है जिसके अब तुम वारिस हो, ये तुम्हारे आमाल की वजह से अब तुम वारिस हो इसके, यानी अब ये तुम्हारी मिल्कियत में होगी ये चीज़। अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह ज़ुख़रुफ़ में फरमाया उदखुलुल जन्नत अंतुम व अज़वाजुकुम तुहबरून युताफ़ु अलैहिम बिसिहाफ़िन मिन ज़हबिन व अक्वाब व फ़ीहा मा तश्तहीहिल अनफ़ुस व तलज़्ज़ुल अय्युन व अंतुम फ़ीहा ख़ालिदून व तिल्कल जन्नत अल्लती ओरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तअमलून। इन आयात में भी अल्लाह सुबहान व तआला ने जन्नत को, यानी जो एक मुसलमान को, एक मोमिन को जो अल्लाह अता करता है उसके लिए विरासत ही का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया कि अब ये उनकी मिल्कियत में रहेगी चीज़। अब देखिए इन पूरी आयात में जो अल्लाह सुबहान व तआला ने जन्नत को एक मुसलमान को देने के लिए जो विरासत का जो लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया वो एक ख़ास माना रखता है, ख़ास माना रखता है। किस माने में? अब देखिए आप, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ज़ुमर में बयान फरमाया वसीक़ الذين اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين। जब जन्नतियों को जन्नत में ले जाया जाएगा तो जन्नत में चले जाने के बाद जन्नती लोगों की जो गुफ्तगु होगी, उनके जो तअस्सुरात होंगे क्या होंगी? अल्लाह ताला ने फरमाया वकालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वअदा, कि तमाम तारीफ़ अल्लाह की हैं जिसने अपने वादे को पूरा फरमाया। वअवरसना अल-अर्ज़, और ज़मीन को हमारी विरासत में अता फरमाया, यानी ये जो जन्नत है अब ये जन्नत को अल्लाह ने हमारी मिल्कियत में अता की, यानी किसी और की थी क्या वो जो अल्लाह ने हमारी मिल्कियत में दी? अभी ऐसी ही है, ऐसी ही है, क्योंकि ये लफ्ज़ बतला रहा है वअवरसना अल-अर्ज़, अल्लाह ने इस जन्नत को हमारी विरासत में, यानी हमको विरासत के तौर पर दी है, अब हमारी मिल्कियत में दी है, तो क्या वो किसी और के नाम पे थी क्या? हाँ हाँ, किसी और के नाम पे थी वो जो अल्लाह ने हमारी मिल्कियत में दी है। कैसे? एक हदीस सुनाता हूँ मैं आपको, पहले इस आयत करीमा को पढ़ लेते हैं। वअवरसना अल-अर्ज़ नतबव्वउ मिनल जन्नति हैथु नशा फनिअमा अज्रुल आमिलीन, अल्लाह ताला ने कहा कि वअवरसना अल-अर्ज़, यानी जो जन्नत है अल्लाह ने उसको अब हमारी मिल्कियत में अता किया है। अब देखो एक और आयत करीमा है सूरतुल मोमिनून की,
मैं इसको बतलाना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत को जब मुसलमानों को अता करता है, अहले ईमान को अता करता है, तो उसके लिए जो विरासत का जो लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया वो एक माना रखता है, वो मैं बतलाना चाहता हूँ। उसके लिए पहले इन आयतों को सुन लीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल मोमिनून के आगाज़ में फरमाया, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون। इन आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले ईमान के औसाफ बतलाए हैं। आप मुराजा कर लीजिए, सूरतुल मोमिनून का आगाज़ पढ़ लीजिए, इसका तर्जुमा मफहूम सब आपको मिल जाएगा इंशाअल्लाह। अहले ईमान की मुख्तलिफ और मुतअद्दिद सिफात बतलाने के बाद अल्लाह ने कहा उलाइका हुमुल वारिसून, ये लोग वारिस हैं, यानी मतलब किसी की मिल्कियत अब इनकी मिल्कियत में मुंतकिल होने वाली है, किसी की मिल्कियत अब इनके खाते में आने वाली है, क्योंकि ये वारिस हैं। इस मानवी भी कि वारिस हैं कि अब ये जन्नत में बाकी रहेंगे, दायमी तौर पर रहेंगे। अब ऐसा नहीं है कि फिर इनके इनके इनकी जगह कोई और लेने वाला है, नहीं, ये जब आगे तो ये वारिस हैं। और जन्नत का एक हिस्सा किसी और के नाम था जो अब इनके नाम आ रहा है, वो एक हदीस में मजकूर है। अल्लाह ने कहा उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीन यरिसून अल-फिरदौस हुम फीहा खालिदून। जन्नत में हर एक मोमिन का उसका अपना एक हिस्सा है जो उसी को मिलकर रहेगा। एक मोमिन का हिस्सा दूसरे को तो नहीं मिलेगा ना, उसका अपना एक हिस्सा रहेगा। तो ये विरासत जन्नत के लिए जो लफ्ज़ आया है किस माने में, एक हदीस आती है सुनन इब्न माजा की किताबुज़्ज़ुहद, इमाम इब्न माजा रहमतुल्लाह ने बाब कायम किया, बाब सिफ़तिल जन्ना, 4341 हदीस नंबर है। शेख अलवानी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को सही कहा। अब हदीस देखिए, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा मिनकुम मिन अहदिन इल्ला लहू मंज़िलान, तुम में का जो भी शख्स है दुनिया के अंदर जितने भी लोग हैं सबके दो मंजिल दो दो, दो, दो जगह हैं, अल्लाह ने सबके दो जगह रखी हैं। इल्ला लहू मंज़िलान, दुनिया में जितने भी लोग हैं आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले जितने भी अफराद हैं सबकी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों जगहें रखी हैं, एक जगह जन्नत में एक जगह जहन्नम में, सबकी सबकी। यह हदीस मुबारक है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मंजिलुन फिल जन्ना व मंजिलुन फिल नार, हर शख्स की एक जगह जन्नत में है एक जगह जहन्नम में भी, हर शख्स की। فإذا مات فدخل النار ورث أهل الجنة منزله, एक शख्स काफिर है उसकी जगह जन्नत में भी होती है, एक शख्स कुफर की हालत ही में मर गया है वो जहन्नम में जाएगा और उसकी जो जगह जन्नत में थी एक मुसलमान को विरासत में वो चीज़ मिलेगी, वो जन्नत वो जगह। अहले जहन्नम ज़्यादा हैं अहले जन्नत के मुकाबिल। وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, अक्सर जिन और इंस जहन्नम में जाएंगे। बात वाज़ेह हो रही, तो इन सारे जिन और खुसूसन इंसानों की अगर बात करते हैं, इन सारे इंसान जो जहन्नम में चले जा चुके हैं अयादन बिल्लाह नसरुल्लाह सलामा, अल्लाह अल्लाह के दीन ने इस्लाम पर कायम रखे इसी पर मौत अता करे अल्लाह ताला, अल्लाह हमसे राजी हो, तो जो लोग जहन्नम में होंगे जहन्नम में जाएंगे कुफर के हालत में मरेंगे तो उनकी एक जगह मंजिल फिल जन्ना, उनकी एक जगह है जन्नत में उन्हीं के नाम की। अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहि सलातो वस्सलाम फइजा मात फदखल النار ورث اهل الجنة منزله, अहले जन्नत उसकी जो जगह है उसके वारिस बनेंगे। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात है, अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहि सलातो वस्सलाम यानी वरिथ अहलुल जन्नति मंजिलहु, इस हदीस मुबारका को सुनाने के बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा फ़ज़ालिका क़ौलुहु तआला उलाइका हुमुल वारिसून, कहा कि ये जो हदीस है ना अल्लाह के रसूल की, वो हदीस अबू हुरैरा ने सुनाई और सुना के करके कहा कि यही बात है जो अल्लाह ने कुरान में सूरतुल मोमिनून में कहा कि उलाइका हुमुल वारिसून, ऐसे कहा अबू हुरैरा ने रज़ी अल्लाह अन्हु। इस हदीस करीमा को समझाने के लिए उस आयत करीमा को पढ़ा आपने। बहरहाल ये एक अहम चीज़ है कि अल्लाह सुबहान व तआला जन्नत को भी इस तरह से बतौर विरासत के अता फरमाएगा।
एक और चीज जो अल्लाह सुबहान व तआला विरासत के तौर पर अता किया है, शर्फ के तौर पर, यानी किसी को फजीलत दी थी, अब वो फजीलत किसी और को अल्लाह ने दी है, ऐसी भी अल्लाह ताला वारिस बनाता है। यदि अल्लाह सुबहान व तआला किसी को एक मकाम देता है, किसी को एक रुतबा देता है, किसी को एक बड़ा दर्जा देता है, जब वो उसकी कदर नहीं करता है तो अल्लाह सुबहान व तआला किसी और को दे देता है वही फजीलत। हम देखते हैं कि आप देखो एक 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 शख्स है जिसके घर में दीन मिल सकता है, जिसके मोहल्ले में दीन मिल सकता है, जिसके हो सकता है वालिद भी आलिम दीन हो, जो ज़्यादा उसके लिए मौाक़े थे घर में दीनदारी मिलने के। एक शख्स वो है जो मस्जिद के करीब रहता है, ज़्यादा आसानी से दीन ले सकता है, लेकिन कभी वो नहीं लेता है, फिर वो ना अहल रहता है, वो उसकी कदरदानी नहीं करता है, अल्लाह सुबहान व तआला किसी और को वो मौका दे देता है, वो फजलत किसी और को दे देता है रब्बुल आलमीन। अगर कोई मुंह मोड़ता है, एराज करता है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, सही बुखारी की हदीस है, बनू तमीम के लोग आए थे, अल्लाह के रसूल ने कहा कि ए बनू तमीम, तुम इस खुशखबरी को कबूल कर लो। उन्होंने कहा कि हमको नहीं चाहिए, बात थी जन्नत की, दो रुपयों की नहीं थी, दौलत की। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम नहीं कबूल करते हैं तो ये अहले यमन कबूल कर लेंगे। अबू मूसा अशआरी रज़ी अल्लाह अन्हु वगैरह से कहा तुम कबूल कर लो, उन्होंने कबूल कर लिया, तो आप नहीं लेंगे तो दूसरा लेगा। अल्लाह ने बनी इसराइल के बारे में कहा था कुरान मजीद में सूरतुल जासिया में, वफ़ज़ल्नाकुम अला आलमीन, हमने पूरी कायनात में उनको फजीलत दी थी, उस फजीलत को गवाया उन्होंने, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको मौका दिया अहले इस्लाम को। अल्लाह सुबहान व तआला ने कहा सूरतुस साफ़ात में, ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, हमने तो किताब इनको दी थी, मकाम इनको दिया था, बड़ा दर्जा इनको दिया था, नहीं लिया इन्होंने तो अल्लाह ने कहा कि ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, फिर हमारे बंदों में से जिसे हमने पसंद किया हमने उनको यह मर्तबा दे दिया कि अब तुम इसके वारिस बनोगे, अब ये फजीलत तुम्हारे लिए, दूसरों को नहीं। उन्होंने ना कदरी की। अल्लाह ने कहा فمنهم ظالم لنفسه وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ, अहले ईमान में आला दर्जे के भी लोग हैं, दरमियान भी हैं, बिल्कुल आखिरी दर्जे के भी हैं, लेकिन जब जन्नत की बात आई तो अल्लाह ने कहा कि जन्नत عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا, يَدْخُلُون वो जो वाऊ है वो जमा की अलामत है, नहीं जमा की अलामत है वो वाऊ, यानी जब जन्नत की बात आई तो सबको, दर्जात अलग अलग हैं लेकिन जन्नत सबके लिए, तो अल्लाह ने ये फजीलत दे दी। मेरे और आपके लिए भी यही बात है, लैसा बिअमानीकुम वला अमानी अहले किताब, न जन्नत मेरी ख्वाहिशात पर है ना अहले किताब की ख्वाहिशात पर है। अल्लाह ताला ने कहा कि इन ततवल्लौ यस्तबदिल कौमन गैरकुम थुम्मा ला यकुनु अम्सालकुम, तुम अगर इस राह हक पे जम करके नहीं रहोगे, इसकी कदरदानी नहीं करोगे, तो फिर अल्लाह ताला यस्तबदिल कौमन गैरकुम, तुम्हारी अलावा दूसरी कौम को तुम्हारी जगह पर लेकर आ जाएगा। ये पक्की बात है, यह हक है। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस आयत करीमा में एक बात ये भी बतलाई है कि किताबों के ज़रिए से, किताबी एतबार से भी, फजीलत के एतबार से भी अल्लाह ताला एक को दूसरे का वारिस बना देता है, ये इस लायक नहीं तो उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन इस लायक बना देता है। अल्लाह सुबहानहु व तआला का ये जो नाम है, इस नाम को बतौर इबादत के या दुआ मांगने के तौर पर भी इस नाम का विर्द होना चाहिए। बहुत ही अफसोस की बात है, और मैं बहुत ही ज़िम्मेदारी से बात कह रहा हूँ कि ये अफसोस हमको आप मतुन ना से बढ़कर के हम पे होना चाहिए। मैं अपने ऊपर सबसे पहले लेता हूँ, अपने ऊपर लेता हूँ। मुआशरे में हम देखते हैं कि लोग उमूमी तौर पर जो नाम लेते हैं अल्लाह ताला के, जो सिफतें अल्लाह ताला की जिक्र करते हैं दुआओं में, खुसूसी तौर पर अर्रहीम, अर्रहमान, अर्रज़ाक, अलगफूर, अर्रऊफ, मैं नहीं समझता कि इन पांच छह नामों के अलावा अल्लाह ताला के दीगर नाम भी कोई दुआओं में इस्तेमाल करता हूँ कि जिक्र करता हूँ। ए अल्लाह तो हकीम है, तू मुझे हिकमत अता फरमा, अल्लाह सुबहान व तआला के दीगर नामों का कोई इस्तेमाल करता हो, बहुत कम बहुत कम। मैं बहुत ज़िम्मेदारी से बतला रहा हूँ कि ये अफसोसनाक बात हम मुआशरे पर डालने के बजाय अपने ऊपर में लेता हूँ इसको। हम अल्लाह ताला के तारुफ़ पर दुरुस दिए होते, अल्लाह सुबहान व तआला के तारुफ़ और उसके नामों को पढ़ाने पढ़ने से मुतालिक मजलिसें कायम किए होते, तो फिर हम ये सूरत हाल ना देखते। बहुत बड़े ज़िम्मेदार इसके हम हैं।
अगर हमारे इस दर्स को कोई असहाब इल्म सुन रहे हैं तो वो सबसे पहले ज़िम्मेदारी को अपने ऊपर लें। हमने मुख्तलिफ मौजूआत पर जो गुफ्तगू की है अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना और सिफात औलिया से मुतालिक बहुत कम हमने गुफ्तगू की, जिसका नतीजा हम मुआशरे में देख रहे हैं कि लोगों को 5-6 नामों के अलावा सातवां कोई नाम अल्लाह का नहीं मालूम है, अल्लाह की सिफात नहीं मालूम है। पूरा उर्दू मुआशरे में बात कर रहा हूँ, ये सूरत हाल है। तो एक अल्लाह ताला जो है इस मरकज़ को की खिदमत को कबूल फरमाए, एहतमाम के साथ जो 2.5 साल से इन दुरूस का जो गैर मामूली एहतमाम हो रहा है, इसके पीछे वक्त पैसा और बदनी खिदमत जो लग रही हैं अल्लाह ताला कबूल फरमाए। ये एक सबसे अजीम इल्म है पूरी कायनात में अल्लाह के बारे में, सबसे अजीम इल्म है। अम्बिया का मकाम और मरतबा इसीलिए सबसे बड़ा है कि अल्लाह के बारे में उन्हें सबसे ज़्यादा इल्म होता है। तो बहरहाल अल्लाह सुबहान व तआला के नामों में से अलवारिस का हम कैसे इस्तेमाल करें अपनी दुआओं में। देखो अल्लाह सुबहान व तआला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम की एक दुआ नकल फरमाई कि ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से मुतालिक दुआ की, जब उनको औलाद नहीं थी, जब औलाद हो गई उनको, मिल गई उनको, अल्लाह ने एक लड़के से मतलब मालामाल फरमाया आपको, तब भी आपने एक और दुआ की और इसी नाम से दुआ की, वो काबिल-ए-गौर बात है। सिर्फ हम देखते हैं कि आजकल लोगों में औलाद के लिए कुछ जो कुछ पढ़ा लिखा तबका इस दुआ को पढ़ता है कि रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन। लोग अपने आइकोना में डाल के रखते हैं, जो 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 डीपी जो होती है उसमें भी लिख रखते हैं, जिनकी शादियां होती हैं और जो है अभी औलाद उन्हें नहीं हुई होती है, हम देखते हैं कि वो भी इस तरह के जो है डाल के रखते हैं। ठीक है, ज़करिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करना है तो वो उस मरहले में भी उस दुआ को याद रखें जब उन्हें अल्लाह ने औलाद से नवाजा है। कैसे? देखो आप, जब आपको औलाद नहीं थी तो ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि व ज़करिया इज़ नादा रब्बहु रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन, यानी तू ही है जो बेहतर यानी वारिसीन में से बेहतर है, सबसे उमदा वारिस है, यानी इस माने में कि अहसनुल खालिकीन के माने में। दो वारिस, दो खालिक का माना नहीं यहाँ पर, अहसनुल खालिकीन कई खालिक है, उसमें सबसे उमदा खालिक अल्लाह है, ऐसा नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, यानी इसकी उसकी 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 जो तख्लीक है सबसे उमदा अल्लाह सुबहान व तआला वारिस है, अपने आप में सबसे उमदा, यानी अल्लाह सुबहान व तआला अलवारिस है जो अपने आप में भी बाकी रहने वाला है और अल्लाह ताला जिसको चाहता है किसी का वारिस बनाता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने लिए एक वारिस मांगा। वारिस किस लिए मांगा आपने? सिर्फ इसलिए कि मेरे आंखों के सामने मेरा अपना एक बच्चा हो, मेरी अपनी एक औलाद हो। हाँ, वो भी एक गलत नहीं है, वो भी एक ज़रूरत है, इंसान को एक फितरी मोहब्बत होती है, उससे एक लगाव होता है, घर में एक खुशहाली आती है। वो हमारा मौजू नहीं है, वो सब जानते हैं, उसके लिए एक मुसलमान होना भी शर्त नहीं है। गैर मुस्लिम अपनी औलाद के सिलसिले में मोहब्बत क्या है वो महसूस करता है। एक नबी है, वो भी एक इंसान है, उनको भी एक बच्चे की ज़रूरत आपने महसूस की। लेकिन इस स्टेज पर आकर के जो आपने अल्लाह से जो औलाद मांगी है, सिर्फ घर में एक बच्चे के तौर पर नहीं, वो भी एक चीज़ है यकीनन, लेकिन उनकी एक दूसरी दुआ है, उससे मालूम होता है कि उनका क्या मकसद था दुआ का। कहा कि रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन। ज़करिया अलैहिस्सलाम का जो बहुत ही अजीब मकसद है, सिर्फ एक दुनिया की हद तक नहीं था कि मुझे एक बच्चा हो, आखिरी उम्र में चंद दिनों के लिए, और उनके पास कोई विरासत भी, कोई मालो दौलत भी नहीं कि अपना किसी को वारिस बना के जाएं, ना कोई जायदाद, ना कोई ज़मीन, नज़ार थे आप, एक कारपेंटर थे आप, मुआशरती ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ी दौलत नहीं आपके पास की जिसकी वजह से आपको एक फ़िक्रमंद हो जाए आपके मेरे लिए एक औलाद हो। आपने एक बच्चे के तौर पर जो आपको एक ख्वाहिश थी, एक लड़का हो, आपकी इस दुआ में जो बहुत बड़ी जो चीज़ थी, जो मकसूद थी आपको जो चीज़, वो अल्लाह ताला ने एक और जगह पर बयान फरमाया है। मैं अपनी इल्म की बात कर रहा हूँ, मैंने बहुत कम ऐसे ये बात सुनने को जो है मुझे मिली है, या मुझे जो मतलब लोगों में कभी हमने ऐसे महसूस जो हमने किया है, कभी नहीं किया महसूस हमने ऐसे कि लोग विरासत से मुतालिक ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ को नकल करते हुए पढ़ते हुए ये मकसूद रखते हों जो ज़करिया को मकसूद था अलैहिस्सलाम, जो नबी को मकसूद था। नबी को मकसूद सिर्फ एक लड़के से मुतालिक बात नहीं थी, ज़करिया अलैहिस्सलाम को जो मकसूद था वहाँ पर कि रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन, खुद अल्लाह ने दूसरे मकाम पर आपके मकसूद को बयान किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मरियम का आगाज देखे, आप अल्लाह ताला ने कहा व ज़करिया
इज़ नादा रब्बहू रब्बी ला, इन वहाँ पर काफ हाया आइन साद, सूरह मरियम का आगाज़, ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا। आप इन आयात का तर्जुमा देख लीजिए वरना काफ़ी तूल इख्तियार कर जाएगा। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से जब एक लड़के को मांगा, कहा कि फ़हब ली मिन लदुनका वलिया, वो मेरे लिए क्यों? कहा कि यरिसुनी व यरिसु मिन आल याकूब, ऐ अल्लाह ताकि वो मेरे इल्म का और आल याकूब, याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, उनके खानवादे की, उनके ख़ानदान की दीगर अम्बिया, उनके इल्म का ये वारिस बन जाए ताकि जलालत, गुमराही, अंधेरा, तारीकी और ये सब चीज़ों से मुतालिक निमटने वाला बन जाए। जो नबूवत है, जो इल्म है, जो तौहीद का जो प्रचार करना है, वो चीज़ मुझ पे आके ख़त्म ना हो जाए, इसके बाद भी वो सिलसिला रहे, ये चीज़ थी। कहा कि यरिसुनी, वो मेरा वारिस बन जाए, वह यरिसु मिन आल याकूब, और अल्लाह जो मुझे औलाद अता करेगा, वह जअलहु रब्बी रज़िया, अल्लाह तो उसको राज़ी बना दे, यानी इस इल्म को कबूल करने वाला बना दे। क्या मतलब है? यानी कई माँ बाप को हम देखते हैं कि वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा हाफिज़ बन जाए, मेरा बच्चा आलिम बन जाए, लेकिन बन नहीं पाता वो, क्यों? अल्लाह का इरादा नहीं होता उस पर, माँ बाप का इरादा है, अल्लाह का इरादा नहीं। तो ये दुआ की कि अल्लाह मेरे बच्चे को भी इसके लिए राज़ी कर दे, मतलब उसका दिल मायल कर दे, उसके दिल में भी मोहब्बत आ जाए। मैंने इतनी जो आखिरी उम्र में, मतलब इस नबूवत को आगे बढ़ाने के लिए, इस इल्म को आगे बढ़ाने के लिए, नबूवत आगे बढ़ने वाली चीज़ ऐसी नहीं है कि वो जो है वो बच्चों में पहुंच जाए। कहा कि ये इल्म, ये नबूवत एक मेरे बच्चे को भी अता फरमा ताकि ये मिशन आगे बढ़े, ताकि ये चीज़ आगे बढ़े, ताकि वो मेरे और आले याकूब के इल्म का वारिस बने और उस बच्चे के दिल को भी तो राज़ी कर दे, मतलब उसके दिल में भी मैलान आ जाए, वो भी लपक के ले ले इस बात को। ऐसा ना हो कि मेरी तो ख्वाहिश है और उसकी ख्वाहिश ना हो, ऐसा ना हो जैसे उम्मीद हम मुआशरे में देखते हैं, माँ बाप की ख्वाहिश होती है और बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं। कहा कि ऐसा ना हो, वो जाल हो रबी रज़िया। तो ये एक अहम चीज़ है जो ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ में थी। मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि हम एक आम कुफ्फार की तरह, आम इंसानों की तरह, सिर्फ इस हद तक एक वक्ती तौर पर हम एक बच्चे के लिए अल्लाह से ना मांगे, वरना औलाद तो अल्लाह सबको अता करता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम का मकसूद इस दुआ से अल्लाह का उस नाम लेकर कि सिर्फ एक दो दिन के लिए एक बच्चा चाहिए मुझे, वो मकसूद नहीं था आपका। एक छोटी सोच है, आप तो नबी हैं अल्लाह के, आपने उस दुआ को जो कहा रब्बी ला तज़रनी फ़रदा व अंत खैरुल वारिसीन, बहैसियत एक बाप के लिए जो बच्चे की बात थी वो भी मकसूद थी, उससे कहीं ज़्यादा जो मकसूद जो चीज़ थी अल्लाह ने वो सूरह मरियम में बयान किया आगाज़ में, वो मकसूद आपकी। मैं अपने ज़ाती तौर पर बहुत कम ऐसे जो मतलब मैं जान सका मुआशरे में कि ये भी मकसूद रहा हो, जो लोग ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ को याद करते हैं और दुआ को नकल करते हैं और अपने मोबाइल वगैरह में लिख रखते हैं, वो इस मकसूद के साथ जोड़ के रखते हैं, मैंने बहुत कम महसूस किया है, बहुत कम क्या, ना के बराबर। इसलिए मुझे ये सब जो थोड़ा थोड़ा कुछ नुमाया करना पड़ा। तो अल्लाह सुबहान व तआला से हम जब दुआ करती हूँ तो ये इस माने में अल्लाह सुबहान व तआला अलवारिस है, वो लेकर के हमें दुआ करना चाहिए। अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें देखने की कुव्वत दी है, सुनने की कुव्वत दी है। अल्लाह से हमें ये भी दुआ करना चाहिए कि ऐ अल्लाह ये चीज़ें तू हमें इसका वारिस बना दे। क्या मतलब? यानी वो हमारी मिल्कियत में अता करके वो हम हमारे पास बाकी रहे जब तक हम जिंदा हैं, ऐसा ना हो कि वो चीज़ हमसे फना हो जाए, वो हमसे ख़त्म हो जाए, सुनने की ताकत हमारी ख़त्म हो जाए और हमारी हम जिंदा रहना है और कई अरसा तक और आज हमारी बीना ही ख़त्म हो जा रही है, ऐसा ना हो। अल्लाह के रसूल ने दुआ सिखाई हमको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखो एक इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह की जो किताब है सुनन तिरमिज़ी, हदीस की मारूफ किताब कुतुब सित्ता में, उसमें अबवाबुद्दावात और हदीस नंबर है 3604। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की किताब है अल अदबुल मुफ़रद, उसमें 650 हदीस नंबर है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस सहीहा जिल्द नंबर 7 की जो अल क़िस्मुल अव्वल है हदीस नंबर 3170 में इस हदीस को
हसन करार दिए। हदीस क्या है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अनु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने ये दुआ क्या करते थे और हमेशा ये दुआ पढ़ा करते थे अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम कि अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिसमई व बसरी वजअलहुमल वारिस मिन्नी वजअलहुमा अलवारिस मिन्नी कि ऐ अल्लाह मेरे सुनने की जो ताकत है, मेरी देखने की जो ताकत है, ऐ अल्लाह उससे मुझे मुस्तफ़ीद होने का मौका अता फरमा कि मैं उससे मालामाल होता रहूँ, मुस्तफ़ीद होता रहूँ, यानी उसका मेरे मुझका इस्तेमाल होता रहे। वजअलहुमा अलवारिस मिन्नी यानी ऐ अल्लाह तो उसे मेरी मिल्कियत में अता कर। क्या मतलब है, जब तक मैं ज़िंदा रहूँ वो मेरे साथ बाकी रहे, आखिरी वक्त तक भी मैं अपनी इस आँख के इस्तेमाल के सिलसिले में किसी चीज़ का मोहताज ना रहूँ, मैं कि मुझे कोई चीज़ दिखाई नहीं दे रही। अगर हम ये दुआएं पढ़ते हैं, एहतमाम करते हैं, यकीन मानिए हम यकीनन मुस्तफ़ीद होंगे। बहैसत इंसान होने के हमने कुछ कमी बेशी की और हमारी आंखों की बीनाई कुछ मुतासिर हो रही है, लेकिन दुआ जो हम कर रहे हैं वो तो रायगा नहीं जाएगी, क़यामत में तो अजर मिलेगा उसका, हमारी नेकी में इजाफा होगा क्योंकि हमने अल्लाह से मांग रहे, दुआ एक इबादत है। तीन चीज़ों में से एक चीज़ हो सकती है, वो चीज़ दे देगा रब्बुल आलमीन, या जो है हमारी कोई मुसीबत टल सकती है, क़यामत में काम आएगी, दुआ तो हमारी रायगा नहीं जाएगी, हमारी बीनाई तो मिल सकती है, यकीन चाहिए। ये अल्लाह के रसूल की हदीस है अलैहिस्सलाम। एक और दुआ है आप अलैहिस्सलाम की जो सुनन तिरमिज़ी ही में है और हदीस नंबर 3502 शेख अल्बानी ने हसन कहा है रहमहुल्लाह कि आप अलैहिस्सलाम किसी भी मजलिस में होते, उस मजलिस के इख्तिताब में अपने दोस्त अहबाब के लिए, सहाबा के लिए, इसमें इंशाअल्लाह जो है मतलब अस्हाब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों की अगर बात हो तो हम भी होंगे इंशाअल्लाह, कहा कि अल्लाहुम्मा क़सिम लना मिन खशियतिक मा यहूलु बैनना व बैन मआसिक व मिन ताअतिक मा तुबल्लिगुना बिही जन्नतक व मिन अल्यकीन मा तुहव्विनु बिही अलैना मुसीबाति दुनिया ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا سبحان الله। यही दुआ है, जो मफहूम वही है जो मैंने अपने आपके सामने रखा है। ऐ अल्लाह जो चलने फिरने की जो ताकत है, पकड़ने की जो ताकत है, सुनने की जो ताकत है, बोलने की जो ताकत है, देखने की जो ताकत है, ऐ अल्लाह उसको हमारी विरासत में अता फरमा। इससे फ़ायदा क्या होता है, आदमी सेहतमंद रहता है, ये सेहतमंदी की दुआ है, और ये चीज़ें हों तो इंसान जदीद आलात से और दुनियावी वसाइल से का उतना मोहताज नहीं रहेगा। अल्लाह ने फितरी तौर पर जो उसे चीज़ें अता की हैं वो उससे मालामाल हो सकता है, वो फना नहीं होंगी, उससे वो उससे ख़त्म नहीं हो जाएंगी, वो अल्लाह ताला उसके उसी के हक़ में रखेगा, वो उसकी मिल्कियत में कि तुम ही इस्तेमाल करो जब तक तुम्हारी ज़िंदगी रहेगी। कितनी बड़ी बात है, अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुभान व तआला अल वारिस है, इन सब की ये सब मानी है जो उसके अंदर दाखिल है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अल्लाह सुबहान व तआला के अस्माए हुस्ना और उसकी सिफ़ात उलिया को पढ़ने और अपनी इबादत में उसको लेकर आने, अल्लाह की मारिफत हासिल करने और अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत करने और सही मानों में अल्लाह से मुतारफ़ होने की अल्लाह हमें सआदत नसीब फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।